सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। अभी 28 किलोमीटर बाइक चला के आ रहा हूँ। ये रही बाइक। लेकिन ये 28 किलोमीटर ऐसा लग रहा था कि जैसे कि काफ़ी 50 किलोमीटर के आसपास। लेकिन मैं जिस जगह पे पहुँचा हूँ वो मैं आपको दिखाऊंगा तो आप भी पागल हो जाओगे। मैं तो हो ही चुका हूँ पागल, आप भी हो जाओगे। तो दिखाता हूँ मैं आपको। तो जिस जगह पे मैं आया हूँ अच्छा, मेरे को इतना याद नहीं है, भूल गया मैं। इतना हाईएस्ट है ये वाटरफॉल। वाटरफॉल ऐसा लग रहा है कि ये पहाड़ मेरे ऊपर ही गिर जाएगा। ये देखो, बहुत हाई है यार, बहुत हाई। मेरे को पता नहीं वीडियो में आपको कैसा दिख रहा है कैसा नहीं, लेकिन मैं जब सामने से देख रहा हूँ तो ऐसा लग रहा है पहाड़ मेरे ऊपर ही आ रहा है। बहुत ऊंचा है यार ये। और अभी तो टाइम नहीं है रेनिंग का, बारिश का, इसके लिए फिर भी देखो कितना पानी है। ये ब्रिज है और ये देखो पानी किधर जा रहा है, ऐसे जा रहा है पानी। और ये पता नहीं किधर जा रहा है पानी, कहीं ना कहीं तो जा ही रहा होगा। लेकिन यार इसकी हाइट देखो यार, क्या है यार ये। ओह, मज़ा आ गया। तो जितनी भी थकान थी सारी दूर हो गई। लेकिन इतना टूरिस्ट नहीं। लेकिन हाँ, एक बात और बता दूँ कि आप इसके ऊपर भी जा सकते हैं। 1.5 किलोमीटर ऊपर बाई वॉक क्लाइंब करके आप जा सकते हैं। 1 मिनट आप हर कोई यहीं पे रुक रहा है यार। तो मैं ये बोल रहा था कि आप इसके ऊपर भी आप जा सकते क्लाइंब करके, ठीक है। 1.5 किलोमीटर ऊपर है। और यहाँ से आप लोकल गाइड ले लीजिए क्योंकि आपको रास्ता पता नहीं रहेगा। तो ऊपर का नज़ारा, ऊपर से नीचे का देखने का नज़ारा भी अलग ही रहेगा ना फिर। अभी देखो वो ट्रक गया है, पूरा ब्रिज हिल रहा है। डर भी लग रहा है यार। और ऊपर क्या है कि कहीं कहीं पे आप स्विमिंग भी कर सकते हैं। स्पेशली लोग जो जाते हैं ऊपर स्विमिंग करने के लिए जाते हैं।
सो गाइस राइट नाउ अभी मैं उदावाला पहुंचा हूँ और अभी एक रिसोर्ट बुक किया है, दिखाता हूँ कैसा है। और आज मैंने बाइक चलाई है कम से कम 120 किलोमीटर फ्रॉम पता नहीं कहाँ से, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा है। ये देखो, ये पूरा स्विमिंग पूल है, ये बंगलो टाइप में हट्स बने हुए हैं। सनसेट के लिए मत है उधर। काफी देखा जाए तो काफी रोमांटिक है यार। Look at that guys, can you believe it's real, एकदम मैं पास में। ये घर का पाला हुआ नहीं है, ये जंगल का है, जंगली है, जो डेंजरस भी है, लेकिन अपने साथ बहुत फ्रेंडली दिख रहा है। क्या बोलते हो?